हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल चंदन गुड़िया ब्लॉग्स में। तो चलिए दोस्तों, आप लोगों के सामने ये जो दिख रहा है, ये फेसबुक का प्रॉब्लम अभी सभी के साथ में आ रहा है दोस्तों। क्या आप लोग के भी साथ में आ रहा है? तो प्लीज़ हमारे वीडियो में आप लोग बने रहें दोस्तों। जैसे कि आप लोग के सामने दिख रहा है कि क्या प्रॉब्लम इसमें आ रहा है, तो ऑडियो का प्रॉब्लम आ रहा है, जो कि जो भी रील इसमें डालते हैं उसमें यही प्रॉब्लम आ रहा है। और जैसे कि हमारा ओरिजिनल वीडियो रहता है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, उसमें हमारा आता है, आवाज़ आता है, लेकिन कोई भी गाना लगाते हैं तो इसमें आवाज़ नहीं आता है। इसका क्या कारण है दोस्तों? जो कि आपके सामने में दिख रहा है, दिस रील हैज़ नो साउंड, ऑडियो में बिकम अनअवेलेबल बिकॉज ऑफ म्यूजिक राइट्स चेंज और अदर इशू। यानी दोस्तों, इसमें जो इशू दिखा रहा है, जो कि म्यूजिक राइट्स का में बदलाव यानी मुद्दों के कारण फेसबुक जो है ना, ऑडियो को म्यूट कर दे रहा है। जो भी वीडियो में गाना डालते हैं उसको म्यूट कर दे रहा है दोस्तों। इसका अधिकार है, ठीक है, इसलिए म्यूट हो जा रहा है। लेकिन दोस्तों, ये ठीक कैसे होगा? इसको ठीक करने के लिए सबसे पहले दोस्तों चलिए हम इसको फेसबुक को क्या करते हैं, यहाँ से फेसबुक पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे टिक कर लेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, स्टोरेज यूज में जाके क्लियर कैचे कर देंगे। क्लियर कैच करने के बाद दोस्तों फिर थोड़ा सा बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद में यहाँ से दोस्तों हमको क्या करना है, फोर्स स्टॉप कर देना है। फोर्स स्टॉप करने के बाद दोस्तों हमको क्या करना है, यहाँ से फेसबुक को एक बार अनइंस्टॉल कर देना है। फिर फेसबुक में देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर आप लोग को आ जाना है। आने के बाद दोस्तों रील डालना है। रील डालने के बाद आपको देखना है कि आवाज़ आया कि नहीं। अगर फिर भी नहीं आता है दोस्तों, तो आप लोगों को क्या करना है, फेसबुक को यहाँ से क्लिक करके अनइंस्टॉल कर देना है। अनइंस्टॉल करने के बाद में फिर से इंस्टॉल करके ओपन करके फिर वीडियो आप लोग डालेंगे दोस्तों, तो आवाज़ आ जाएगा। अगर फिर भी आवाज़ नहीं आती है तो आप लोगों को क्या करना है, फेसबुक में जा कर के दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से थ्री डॉट पे आप लोगों को यहाँ से डालते हैं ना, यहाँ से डालने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को आएगा दोस्तों, यहाँ पे रिपोर्ट प्रॉब्लम जो आ रहा है, रिपोर्ट प्रॉब्लम वाला कुछ डाल देना है। धन्यवाद दोस्तों। यहाँ पे इंक्लूड करके यहाँ पे आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में लिख देना है। उसके बाद में जो आपके साथ प्रॉब्लम है वो डिस्क्रिप्शन में लिख करके उसके बाद में आपको अपलोड कर देना है फ़ोन से।